इंडिया के गांवों में पाए जाते हैं ये तीन अनोखे फल जिन्हें आप में से 90% लोग नहीं जानते। पहला है शहतूत, जो कि आकार में छोटा व काले रंग का होता है। इसका स्वाद खट्टा होता है। आपको बता दें कि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। ये शरीर की इम्यूनिटी पावर को बूस्ट कर देता है। दूसरे नंबर पर है ये गोल फल, जिसे कदम्ब कहा जाता है। गांव में इस पेड़ की सुंदरता के कारण ही लोग इसे लगाते हैं। साथ में इसका फल भी काफी स्वादिष्ट होता है। कई लोग इसे धार्मिक भी मानते हैं। तीसरे नंबर पर है लसौड़े का पेड़, जो कि सिर्फ और सिर्फ ग्रामीण क्षेत्रों में ही मिलता है। इसके इन गोल फलों की सब्जी बनाई जाती है। आप हैरान होंगे ये जानकर कि इस फल से अचार भी बनाया जाता है। कई जगह तो इसे गुंडा नाम से भी जाना जाता है।